अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ आप सब लोगों की खैरियत से हमेशा उम्मीद करते हैं तमाम लोग खैरियत से होंगे। मेरी वीडियोस को बेहद पसंद कर रहे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के सामने हाजिर एक और न्यू वीडियो के साथ, एक और न्यू टॉपिक के साथ। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ और आज की वीडियो अपनी स्टार्ट करते हैं। बेसिकली हमारी जो आज की वीडियो है वो मैं बात करने वाली हूँ कि तमाम और चीज का कोई ना कोई हेड होता है, ठीक है। कोई ना कोई किंग होता है, राजा होता है, एक जो मेन चीज होती है, यानी हम कह सकते हैं ये हेड होते हैं। ऑफिस में हमारा बॉस होता है। और अगर हमने तमाम चीज़ों की बात की, फलों का बादशाह होता है हमारा वज़ीर आज़म पाकिस्तान के। जो वो अगर हम वैसे बात करते हैं तो चलें, हमारे वज़ीर आज़म होते हैं। अदर कंट्रीज़ में अगर हम बादशाह वगैरह की पुराने ज़माने की बात की तो वहाँ पहले बादशाह होते थे। तो इसी तरीके से हर जगह का कोई बादशाह बादशाह होता है, ठीक है। अगर हम फलों की बात करें तो उसमें आम बादशाह होता है। जानवरों की बात करते तो शेर बादशाह होता है। इनका जो राजा होता है वो शेर होता है, बाबा शेर के शेर होता है वो होता है। तो बेसिकली आज मैं इसकी वॉइस पे बात करने वाली हूँ कि मैं आज इन तमाम लोगों को जिन शेर के बारे में नहीं पता उसकी वॉइस मैं आप लोगों को सुनाने वाली हूँ। तो आज की वीडियो पूरी देखिएगा एंड तक। अपने प्यारे बच्चे के साथ, अपने बड़ों के साथ वीडियो की लाजमी शेयर कीजिएगा। जो कि खास तौर पे एनिमल्स लवर है उनके साथ लाजमी शेयर कीजिएगा और कमेंट में अपने राय का इज़हार जरूर कीजिएगा। मेरी आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी, क्योंकि आज मैं आप लोगों के साथ बड़ी मेहनत करके ये वीडियो बना रही हूँ जिसमें आप लोगों को शेर की वॉइस सुनाऊंगी। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, आई मीन टू से चलते हैं शेर की तरफ।